जय हिंद गाइस, ये यूबीजीएल से फायर करने का अभ्यास करते हुए सैनिक ये दुश्मन के ठिकानों को कुछ इस तरह से बर्बाद करते हैं। ये देखिए, बहुत ही जबरदस्त अभ्यास यहाँ पर सैनिकों का। यूबीजीएल बोले तो अंडर बैरल ग्रेनेड लॉन्चर। इसका फायरिंग बहुत ही जबरदस्त होता है और दुश्मन के मंसूबों पर पूरा तरह से पानी फेरते हैं इसका फायर। बहुत खूब। जय हिंद फ्रेंड्स।